का पिंड दा मौसम माशाअल्लाह जिता मैं फुटा पड़े कड़म थे इथों दा बादल देख मौसम देख बड़ा लाला ये असा टीवी ते वधिया थे जी। तो जी आज तो मेरे को लगता बारिश आई तो छुड़े दी नहीं वाल जी। लाला माहौल चेक करो इडू खाली है इडू इलाका चेक करो ओए होए होए मजीद हाँ फुल प्रोटोकॉल है मजीद। हरियाली चेक कर यार हरियाली चेक कर माशाअल्लाह जी अल्लाह दी कुदरत कमाल चेक करो पे बटे सारा तो सब यकीन करना मने सो मैं कित्था आया ओदा केरी जा मैं ओदा लाला चोलिस्तान ते पिछू व्यूज चेक करो लाला वीआईपी काले सिया बादल आ गए लाला एंजॉय मेरे तो देख के डर लगता कि भाई क्या बढ़ती वैसा कि वापसी ये तुम देख सकते पिछू सारे काले बादल हैं लाला सारे आल टू आल आज अल्लाह करेसी रहमत अली बारिश दे वेला तला अगर ज्यादा आ गई तो मैं तो थई खड़ गया बन जाई ना ए लाला मेरा स्कूटर खड़े दिया फुटा नाल वधी घना ते मैं हुण तो टिब्बे उत्ते चढ़ के मजीद व्यूज दिखे ना कि भाई कितना लेवल नज़ारा लगता भाई चोलिस्तान जिस बादल बढ़ते हैं तो काले स्याह होने लाला और कितना खौफनाक मंजर थी भाई अनजान बंदा तो डर ही वैसे लाला जिमें मैं डरा खड़ा वाह फुल इंजॉय चोलिस्तान इंजॉय करें लाला। ये हरियाली है केवट केवट वो होने के भाई जरा एक ही जगह खड़ के ना 185 एकड़ को पानी देवे वो भी तो कुछ खेसा मजीद इंशाल्लाह शायद अगर उड़े गया तो लाजमी खेसा फ़ायदा नहीं करेंदा क्योंकि मौसम गड़बड़ है एग्जैक्ट तो अगर जगह दसा मैं कड़ा सोलर कायदे सोलर पार्क नहीं होंगी बैक साइड जितना मेन ग्रिड है उतना ही खड़ा थी लाला और बादल लेके मैं तो होश ही खो गए क्योंकि काले स्याह बादल हैं टीवी डे कि वीआईपी लगती पे पिछू काले स्याह बादल नजर आते पे यहीं पासू लाला कुछ है क्या नहीं तो यहीं पासू खौफनाक मंजर है ये बनाने का मकसद है कि भाई तो दिखा सका कि भाई चोलिस्तान के बारिश तो आने के पहले जो बादलों का व्यूज़ होंगे किमें नजर आते लाला मजीद तो दिखे ने का व्यूज़ चेक करो लास्ट ये सारा अज का व्लॉग तो मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़ अल्लाह करे आबाद रहो न विसरो ना याद रहो झोंका वसदे रहन आबाद रहो। व्यूज़ चेक करो मार का सारे काले स्याह बादल हैं तो मेरे यार इन बादलों के छेड़ी वधे मंझियाँ ये मेरे यार मजीद ये सारा अज का व्लॉग मिलते हैं अगले व्लॉग तब तक के लिए मजीद पाकिस्तान जिंदाबाद जिंदाबाद।